हेलो फ्रेंड्स। बदलते मौसम के साथ साथ अक्सर लोगों में सर्दी जुकाम गले में खिंच आदि हो जाता है। इससे छुटकारा पाने के लिए आप सबसे आसान दवाई होम्योपैथिक की बायो कॉम्बिनेशन 6 जो कि SBL कंपनी की आती है और अन्य कंपनी की भी आती हैं। इसको आप किसी भी अपनी नज़दीकी शॉप से ले सकते हैं या फिर ऑनलाइन मंगा सकते हैं। इसको छोटे बच्चे 2 गोली 4 टाइम ले सकते हैं और बड़े लोग 4 गोली 4 टाइम ले सकते हैं। सबसे पहली बात, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसका नतीजा आपको अच्छा ही मिलेगा। कृपया चेक करके देखें।